वैद्य जी करनाल द्वारा आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। देखिए, हमारा मकसद है आप निरोगी रहें, आप सदा स्वस्थ रहें, ताकि आपके घर में सदा खुशहाली रहे। देखिए, आप सवाल करते हैं, उन सवालों का ही मैं जवाब देता हूँ। 2-3 मिनट का मेरा वीडियो होता है, सब जितने भी हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। रोज़ाना सुबह शाम देखिए, वह उसका फ़ायदा उठाएं। आपके ही सवाल होते हैं, उन सवालों में से जो सवाल बहुत ज़्यादा चारों तरफ से आ जाते हैं, 2-4 जगह से आ जाता है जो सवाल, उसी का ही वीडियो बन जाता है। जो वीडियो आप देख के अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं, किस बीमारी में क्या चीज़ काम आती है घरेलू। इसके अलावा अगर पूछना चाहें, सुबह 10 से 6 बजे तक मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। उसके बाद या उसके पहले बात करने की कोशिश ना करें, मैं आपका आभारी रहूँगा। आप वीडियो को लाइक शेयर व सब्सक्राइब करते हैं, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। ज़्यादा वक्त न लेते हुए आज का जो सवाल है आपका, उसके बारे में बात करते हैं। अतिसार या पेट के रोगों के बारे में, अमाशय के बारे में आज बात की गई है। देखिए, अमाशय में अगर नुक्स है, अमाशय संबंधित कोई भी विकृति आ गई है, तो इसके लिए जो है बाज़ार में जो मुरब्बे रखते हैं उनके पास जाइए, उनसे बेल का मुरब्बा जो है वो लीजिए और सुबह के वक्त कुछ खाए पिए बिना बेल का मुरब्बा उसका प्रयोग कीजिए। बेल का मुरब्बा सब प्रकार के अमाशय संबंधित विकृतियों पर अच्छा प्रभाव डालता है तथा अतिसार का ये बहुत उत्तम उपाय है। इसको प्रयोग करके देखिए। बेल का शरबत बच्चों की कुक्कर खांसी में भी लाभ करता है। यह संग्रहणी विकार में भी उपयोगी है। इसका सेवन ग्रीष्म काल में, आजकल गर्मियां हैं, गर्मियों में करना चाहिए। प्रयोग करके देखिए। मेरे चैनल वैद्य जी करनाल को लाइक शेयर व सब्सक्राइब करते रहिए, ताकि औरों का भी फायदा हो सके। धन्यवाद आज का वीडियो